So good morning, everyone. We have already started with this chapter of probability 8.1, and we have solved in question number 7. So today we are going to start with 8th question. See what is given in the 8th question. A random variable x has the following probability distribution. It is given that this is the given probability distribution. You have to determine k and some of the probabilities. Now, in the last class, I have explained you कि अगर कोई probability distribution, कोई function दिया है उसको हम probability distribution कभी बोलते थे उसके दो conditions थे. Do you remember those two conditions? Yes. What were the two conditions, student? What answer must be? 1. First is all probabilities should be positive between 0 and 1. And second, sum of all the probability must be 1, right? So I can use that and I can easily get the k ka value. Okay, so since it is a probability distribution, so we know that summation of all the probabilities is going to give you 1. Therefore, whatever is the value of all the probability, we will substitute. So it's k, 2k, 2k, 3k. ये सब लिख देंगे और उसको ऐड करेंगे. तो एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन मिलेगा, उसको सॉल्व करेंगे तो हमको k का वैल्यू मिलेगा. कम ऑन, स्टार्ट डूइंग इट. Let me solve also. So the values textbook में से देखते हैं. K plus 2K plus 2K 3K K square 2K square 7k square plus k is equal to 1. Get the value of k. मेरे से पहले आप आना चाहिए k का value. So I think if you see k square 7 plus 2 9 plus 1 10k square and k 1 plus 2 3 plus 2 5 plus 3 8 plus 1 9k. एंड उस वन को इधर लेकर आ जाएंगे, माइनस वन इक्वल टू जीरो. सो दिस इज अ क्वाड्रेटिक इक्वेशन. तो कैसे करते थे हम लोग फैक्टराइजेशन? टेन वन जार टेन, टेन का ऐसा फैक्टर सब्ट्रैक्ट करने पर नाइन आना चाहिए. सो दैट इज टेन वन जार टेन ओनली. सो इट इज टेन के स्क्वायर प्लस टेन के माइनस के माइनस वन equal to 0. So you can take something common from here. Like if I take 10k common here, I will get k plus 1. Here minus 1 common, k plus 1 is 0. So k plus 1 into 10k minus 1 is 0. No one have answered till now. So इतना सिंपल था, बट आप लोग में से किसी ने भी पहले आंसर नहीं दिया. के प्लस वन जीरो
और 10k माइनस 1 इज 0. सो हियर आई गेट k का वैल्यू माइनस 1 और k का वैल्यू 1/10. नाउ इफ k इज नेगेटिव देन द प्रोबेबिलिटीज विल बिकम नेगेटिव राइट. But we know that the probability cannot be negative, right? So we will discard it. So we will write k equal to minus 1 is not possible. Because px cannot be negative. px cannot be negative. Therefore, the final answer for k is 1/10. That's the answer for the first question, student, right? Pehla question kya tha? Bas k ka value find out karna tha. Wo humne find out kar liya. Okay? Kisi ko koi doubt first part mein? No, fine. Now moving to the second part. If you look at the textbook, in the second part it is find probability x less than 3. Okay. See, question में ये table दिया है और पूछा है x less than 3. So less than 3 मतलब 3 से less. तो table में देखने का x के values में कौन से values less than 3 होंगे? लेस देन 3 होंगे 2 एंड 1. तो लेस देन 3 का मतलब हो गया 3 को 3 से लेस वाले प्रोबेबिलिटी का सम. तो यानी वो तो 1 और 2 है. तो आई विल सिंपली राइट दिस एज प्रोबेबिलिटी x लेस देन 3 इज एक्चुअली प्रोबेबिलिटी x इक्वल टू 1 प्लस ऐड करते जाएगा x इक्वल टू 2. दो ही आएगा क्योंकि लेस देन 3 बोला है. अब दोनों का वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर दो तो x इक्वल टू 1 का वैल्यू दिया है k और इसका दिया है 2k. इसको ऐड किया तो मिला 3k और k तो हमने अभी फाइंड किया ना 1/10. तो इसका मतलब 3 × 1/10 हो जाएगा. तो फाइनल आंसर जो आएगा प्रोबेबिलिटी का वो होगा 3/10. सो प्रोबेबिलिटी ऑफ x लेस देन 3 इज 3/10. आई होप एवरी वन अंडरस्टूड दिस वेरी वेल. समझ में आ गया. बहुत ही सिंपल था लेस देन 3. ऐसी थर्ड है. थर्ड क्वेश्चन ने क्या बोला है फाइंड द प्रोबेबिलिटी ऑफ 0 <x> 3. 0 से बड़ा 3 से छोटा तो कौन कौन आएगा? 0 से बड़ा और 3 से छोटा तो 1 और 2 ही आएगा ना. तो x इक्वल टू 1 प्लस x इक्वल टू 2. सेम लकली ये भी सेम आ रहा है k प्लस 2k दैट इज 3k एंड 3 × 1/10 इज 3/10. आई होप सबको ये दोनों प्रॉब्लम अच्छे से समझ में आ गया. नाउ फोर्थ क्वेश्चन है प्रोबेबिलिटी x ग्रेटर देन 4. अभी टेबल में देखो बताओ ग्रेटर देन 4 में क्या क्या आएगा. ग्रेटर देन 4 में क्या क्या आएगा? 5 आएगा, 6 आएगा और 7 आएगा. यस, सो इट कैन बी रिटन एज इट इज इक्वल टू पी एक्स इक्वल टू 5 प्लस पी एक्स इक्वल टू 6 प्लस पी एक्स इक्वल टू 7. सबका वैल्यू पहले के में ही सब्स्टिट्यूट कर दो. तो ये था के स्क्वायर प्लस 2k² प्लस 7k² प्लस के. सॉल्व किया तो 7 + 2 9 10 k² प्लस के. एंड नाउ वी विल सब्स्टिट्यूट के जगह 1/10. सो 10 × 1/10 द होल स्क्वायर प्लस 1/10.
टेन टेन कैंसिल नहीं करेंगे, पहले होल स्क्वायर करेंगे। सो टेन इंटू वन का स्क्वायर वन, टेन का स्क्वायर हंड्रेड, सो इट इज गोइंग टू बी वन बाई टेन। टेन वन जा टेन, टेन जा, तो ये हो जाएगा वन बाई टेन प्लस वन बाई टेन, सो इट इज टू बाई टेन, सो इट इज वन बाई फाइव। दिस इज द फाइनल आंसर। हैव यू ऑल अंडरस्टूड दिस? तो हो गया क्वेश्चन नंबर एट नाउ। यस, इट्स वेरी सिंपल स्टूडेंट्स। के पहले फाइंड आउट किया सम का करके, और उसके बाद लेस देन थ्री, जीरो टू थ्री, ग्रेटर देन फोर, इजिली सॉल्व हो गया। नाउ वी विल मूव अहेड टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, दैट इज क्वेश्चन नंबर नाइन। नाउ व्हाट इज क्वेश्चन नंबर नाइन? फाइंड द एक्सपेक्टेड वैल्यू एंड द वेरियंस ऑफ एक्स यूजिंग प्रोबेबिलिटी मास फंक्शन। So you have given with x and px, we have to find expected value and variance. So now, agar probability mass function diya hoga, to expected value or variance kya hota hai? So, sabse pehle to humko note karke kuch formulas add karne padenge apne list mein. So suppose if you are given with x and px, and you want to find out expected value of x. Expected value of x का मतलब होता है expectation of x. And by definition, using PMF, expectation x होता है summation of xi into its probability. मतलब क्या, आपके पास x का कॉलम है, probability का कॉलम है, आप एक थर्ड कॉलम बनाओगे x इंटू पी एक्स का। जैसे हम मीन में एफ एक्स का करते थे ना, एफ इंटू एक्स, वैसे ही हम x इंटू पी एक्स का बनाएंगे। हर एक एलिमेंट को मल्टीप्लाई करके थर्ड कॉलम में लिखेंगे, उसका जो टोटल आएगा वही एक्सपेक्टेशन x होता है। यस yes? ऐसे ही एक दूसरा है जिसको बोलते हैं एक्सपेक्टेशन ऑफ x स्क्वायर। वो क्या होता है? वो भी होता है समेशन, बट x square into its probability है। यानी इस ये कॉलम कैसे बनेगा? x का स्क्वायर करेंगे और फिर प्रोबेबिलिटी में मल्टीप्लाई करके एक नया कॉलम बनेंगे। ठीक है, जब हम सम सॉल्व करेंगे तो मैं आपको ये समझाऊंगा और अच्छे तरीके से कैसे यूज करना है। तो ये एक्सपेक्टेशन x है, ये एक्सपेक्टेशन x square है। आप सोचते रहोगे सर ये क्यों किया आपने, हमको तो एक्सपेक्टेशन ही फाइंड करना है, एक्सपेक्टेशन x square थोड़ी ना फाइंड करना है। ये इसलिए किया क्योंकि जो वेरियंस का फॉर्मूला है उसमें ये यूज होता है। तो वेरिएंस का फॉर्मूला क्या होता है, ध्यान से देखिए। वेरिएंस होता है एक्सपेक्टेशन एक्स स्क्वायर माइनस एक्सपेक्टेशन एक्स द होल स्क्वायर, यानी दिस माइनस इसका होल स्क्वायर। ये थ्री नए फॉर्मूलेज है स्टूडेंट्स, यू विल हैव टू रिमेंबर दिस। ओके, नाउ आई विल स्टार्ट विथ नाइन्थ प्रॉब्लम। तो पहले तो मैं कॉलम बनाऊंगा एक्स आई इंटू पी ऑफ एक्स आई। ओके, लेट मी राइट डाउन द वैल्यूज हियर। सो इट्स आई थिंक माइनस टू, माइनस वन, जीरो, वन, टू। प्रोबेबिलिटीज आर पॉइंट टू, पॉइंट 3.1, 0.15, 0.25। सी ये जो सिंगल डिजिट है इसका मतलब है 20 है, ये 30 है, दैट्स वेरी अंडरस्टूड राइट। अब हमको एक्सपेक्टेशन भी फाइंड करना है और वेरिएंस भी फाइंड करना है। इसके लिए अब एक्सपेक्टेशन के लिए मुझे एक कॉलम ऐड करना पड़ेगा x इंटू पी एक्स का। अब वो कैसे निकालेंगे? करस्पॉन्डिंग x इंटू पी एक्स को मल्टीप्लाई कर दो। तो देखो माइनस टू इंटू जीरो पॉइंट टू, माइनस जीरो पॉइंट फोर,
माइनस वन इंटू 0.3 माइनस 0.3, जीरो इंटू एनी थिंग जीरो, वन इंटू 0.15 0.15, देन 0.25 इंटू टू तो 0.50। आई होप सबको ये कॉलम समझ में आया ना, ठीक है। उसके बाद एक्सपेक्टेशन एक्स स्क्वायर के लिए मुझे ये करना है, एक्स स्क्वायर इंटू पी एक्स। देखो इसका, इसको करने के दो तरीके हैं, या तो आप एक्स का स्क्वायर करो फिर प्रोबेबिलिटी में मल्टीप्लाई करो तो एक्स स्क्वायर इंटू पी एक्स हो गया, तो माइनस टू का स्क्वायर फोर, फोर टू ज़ा एट, तो 0.8। दिस इज वन वे। दूसरा, अगर आपने ऑलरेडी एक्स पी एक्स निकाला है तो एक्स पी एक्स में एक बार वापस से एक्स का मल्टीप्लाई करोगे तो एक्स स्क्वायर ही मिल जाएगा ना, एक्स स्क्वायर पी एक्स। समझ में आ रहा है क्या? दूसरा वाला मेथड, एक्स पी एक्स आपने ऑलरेडी निकाला है उसमें वापस से एक्स से मल्टीप्लाई करोगे तो एक्स स्क्वायर मिल जाएगा। जैसा आपको कंफर्टेबल हो वैसा आप कर सकते हो। सो मैं स्क्वायर वाला ही करता हूँ, माइनस टू का स्क्वायर फोर, फोर इंटू पॉइंट टू, तो ये हो जाएगा 0.8। माइनस वन का स्क्वायर वन, तो वन इंटू पॉइंट थ्री पॉइंट थ्री, जीरो स्क्वायर जीरो, सो इट इज गोइंग टू बी जीरो। वन स्क्वायर वन, तो वन इंटू पॉइंट वन फाइव इज पॉइंट वन फाइव। टू स्क्वायर इज फोर, फोर इंटू 2500 मतलब ये 1.00 आ गया। अब कॉलम टोटल किसके किसके चाहिए, एक्स पी एक्स के एंड एक्स स्क्वायर पी एक्स के। अभी जो एक्स पी एक्स है उसके टोटल में थोड़ा ध्यान से करना पड़ेगा क्योंकि नेगेटिव वैल्यू भी है पॉजिटिव वैल्यू भी है, तो पहले हम इन नेगेटिव वैल्यूज को ऐड कर लेंगे। तो माइनस 0.4 माइनस 0.3 विल बी माइनस 0.7, 7 मतलब 70। बाकी सारे पॉजिटिव वैल्यू को ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा 5 एंड 6, तो ये हो जाएगा प्लस 0.65, ठीक है। और इसको अगर हम सॉल्व करेंगे तो ये क्या होगा, 70 इज बिगर नंबर, सब्ट्रैक्ट करेंगे तो 0 माइनस 10 माइनस 5 5 0। यहाँ पर बहुत सारे बच्चे मिस्टेक करते हैं, माइनस 0.05 विल बी योर टोटल ऑफ एक्स पी एक्स। अंडरस्टूड एवरीवन? यहाँ पर प्रॉब्लम नहीं है, यहाँ पर तो हम डायरेक्ट ऐड कर सकते हैं क्योंकि सब प्लस में, बट ध्यान देना 8 मतलब 8030, यस हाँ। तो इधर होगा 5, फिर 8 प्लस 3 11 प्लस 1 12, 1 कैरी 2.25। सबको कॉलम समझ में आ गया? ओके, सो नाउ वी कैन फाइंड आउट द एक्सपेक्टेशन एंड वेरियंस। सो फर्स्ट एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स, तो फर्स्ट वी विल राइट डाउन द फॉर्मूला, इट इज समेशन एक्स आई इंटू इट्स प्रोबेबिलिटी। तो इसका तो टोटल अपने को आ गया है माइनस 0.05, तो ये फर्स्ट का आंसर हो गया, ठीक है। अभी दूसरा था वेरियंस, बट वेरियंस के लिए एक इंटरमीडिएट बीच का स्टेप है, पहले एक्स स्क्वायर निकालना पड़ेगा, वो होता है समेशन एक्स आई स्क्वायर इंटू प्रोबेबिलिटी, वो भी हमने अभी फाइंड आउट किया 2.25, यस। एंड देन लास्ट स्टेप में वेरियंस, वेरियंस का फॉर्मूला क्या होता है, एक्सपेक्टेशन एक्स स्क्वायर माइनस एक्सपेक्टेशन एक्स द होल स्क्वायर। तो अभी एक्सपेक्टेशन एक्स स्क्वायर हमने निकाला 2.25, एक्सपेक्टेशन एक्स निकाला माइनस 0.05, बट उसका होल स्क्वायर लेना है। इसको सॉल्व करेंगे तो ये होगा 2.25 माइनस 5 का स्क्वायर तो होगा 25, बट ये 0.05 था यानी टू डिजिट पे था, बाद में उसी का टू डिजिट मल्टीप्लाई हुआ तो इसका मतलब फोर डिजिट पे डेसिमल लगेगा, सो ये 0.0025 होगा। यस एवरीवन, अब सब्ट्रैक्ट करना है तो अच्छे से इसको सब्ट्रैक्ट करो, एक के नीचे एक लिख के करो, कन्फ्यूजन है तो 2500 लिखा एंड इसको 0.0025 लिखा एंड नाउ सब्ट्रैक्ट।
कैरी किया इधर, 10 माइनस 5 5, 9 माइनस 2 7, इधर 4 आ गया और बाकी सब सेम। तो इसका मतलब वेरिएंस ऑफ एक्स इज इक्वल टू 2.2475। या का आंसर हैव यू ऑल अंडरस्टूड दिस? सॉल्व कर लो, टेबल तो बनाया होगा, ये वाला स्टेप्स लिख लो सब। Done students? Okay, so moving to the next question now, question number 10. क्या है क्वेश्चन में? फाइंड द एक्सपेक्टेड वैल्यू एंड वेरिएंस, मतलब फाइंड तो वही कर रहा है। फॉर एक्स, वेयर एक्स इज द नंबर ऑफ अपर मोस्ट फेस ऑफ अ फेयर टाइम। तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर हमको प्रोबेबिलिटी मास फंक्शन नहीं दिया, हमको एक रैंडम एक्सपेरिमेंट बताया और उसका एक एक्स का वेरिएबल बताया। इसका मतलब इस क्वेश्चन में हमारा एक स्टेप बढ़ जाएगा, पहले तो हमको प्रोबेबिलिटी मास फंक्शन फाइंड करना पड़ेगा, यस प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन फाइंड करना पड़ेगा और उसके बाद हमको ये सारे करने पड़ेंगे। तो आई थिंक इन द बेसिक लेक्चर मैंने पीएमएफ में ये एग्जाम्पल लिया था, एक्स इज अ नंबर ऑन द अपर मोस्ट फेस ऑफ अ फेयर डाई, यस, जिसपे 1/6 आता था अगर आपको याद होगा तो। तो पहले वही हम करेंगे, सो सॉल्यूशन में वी विल स्टार्ट विथ सिंस अ फेयर डाई इज थ्रोन ओके एंड वी हैव अज्यूम एक्स इज नंबर ऑप्टेन ऑन द अपर मोस्ट फेस ऑफ द डाइस, एक्स इज द number obtained on the uppermost face of the die, okay? So क्या possibilities होगा फिर x का? So it can be 1, it can be 2, it can be 4, 3, 4, 5, and 6, यही पॉसिबिलिटीज है एक्स की, एंड देयरफॉर इट्स प्रोबेबिलिटी मास फंक्शन इज गिवन बाय तो हम डायरेक्टली अभी वैसा कॉलम ही बनाएंगे एक्स एंड पी एक्स का, राइट? सो एक्स के पॉसिबल वैल्यूज है 1, 2, 3, 4, 5 and 6. 1 का प्रोबेबिलिटी क्या होगा? 1 आने का चांसेस 1 टाइम, सो 1/6. 2 का 1/6, 1/6, 1/6, 1/6 and 1/6.
And now we have to find expectation and variance. So it means we have to add two columns here. One is x into px, and second is x square into px. So let's do x into px. 1 into 1 by 6, 1 by 6, 2 by 6. Cancel mat karo 2, 3 za. Kyunki kya hai? 6, 6 rahega to add karne ko easy hoga. So don't cancel anything. 3 by 6, 4 by 6, 5 by 6, 6 by 6. Abhi x square karke fir probability ka multiply. So x square matlab 1 square, 2 square, right? So 1 square 1, 1 into 1 by 6. 1 by 6, 2 square 4, so this is 4 into 1 by 6 is 4 by 6, 3 square 9, 9 by 6, 4 square 16, 16 by 6, 25 by 6, and this is 36 by 6. Dono ka total nikalna padega. So ये हो जाएगा 1 plus 2, 3 plus 3, 9, 6 plus 4, 10, 15 plus 6, 20, 1 by 6. Okay. And here it will be 1 plus 4, 5, 9 plus 5, 14. 14 plus 6, 20, 30 हो गया. 30 plus 20, 55. 60, 91 हो गया, 91 by 6. So we got the total of every... No, both the columns. So normally the formula tha, first expectation x is summation of x into px. Okay, so x px ka aa gaya tha 21 by 6. So you can now cancel because ye to final answer hai, to 3 7s are 3 2s are, so it can be 3.5 as a final answer for expectation x. Uske baad hum nikalenge expectation x square because that is required for variance. To wo to humne likha hai yahan par kitna aaya hai 91 by 6. Okay, I'll write down the formula first. Summation xi square px. So it is 91 by 6. And finally, we will calculate variance of x, which is expectation of x square minus expectation of x the whole square. Expectation of x square is 91 by 6. Now, expectation x humne nikala hai decimal mein 3.5. But calculation karne ke liye 21 by 6 ही इजी रहेगा ना, क्योंकि 6 6 है तो मैंने लिखा 21 by 6 का होल स्क्वायर. तो ये हो जाएगा 91 by 6 minus 441 by 36. फर्स्ट टर्म में भी 36 लाने के लिए 6 6 का मल्टीप्लाई करें, तो 6 9 1 जा 6, 6 9 जा 54 अपॉन 36. 441 upon 36. अभी subtract कर दो. Subtract करोगे तो कितना आएगा? 6 minus 1, 5, 0, 1. 105 by 36. Now try to cancel. 6 से cancel किया. 6 ones are 6, 45 बचेगा. तो नहीं होगा ना ये. Cancel 6 से नहीं होगा. 3 से होगा है. 3 3s are 9, 3 5s are, and this is 3 12s are. So this, that's all variance of x. 3 variance of x are 5 variance. You can also get it into decimal. ठीक है? I hope सबको समझ में आ गया ये सब कैसे किया हम लोगों ने. Understood everyone? प्लीज कंप्लीट दिस. कंप्लीट करो, लिख लो पहले पूरा.
ओके सो आई होप इट्स डन नाउ. सो लेट्स मूव अहेड फॉर द नेक्स्ट क्वेश्चन. यस फाइंड द मीन ऑफ द नंबर्स ऑफ हेड्स इन द थ्री टॉसेस ऑफ अ फेयर कॉइन. नाउ दिस अ न्यू वर्ड मीन स्टूडेंट तो आई फॉरगेट टू टेल यू एक्सपेक्टेशन जहां पर हमने लिखा है उधर लिख दो मीन. एक्सपेक्टेशन एंड मीन का मतलब सेम होता है. ओके सो वेदर इट इज आस्क्ड एक्सपेक्टेशन और दे आस्क मीन इट्स सेम. ओके तो इस क्वेश्चन में हमको क्या फाइंड करना है ओनली मीन. ओनली मीन मतलब हमको बस एक्सपेक्टेशन फाइंड करना है. ठीक है बट अगेन यहाँ पर भी पीएमएफ नहीं दिया हुआ है. हमको पीएमएफ बनाना है तो क्या है ये एक्सपेरिमेंट मीन ऑफ नंबर ऑफ हेड्स थ्री टॉसेस. तो हमने किया है कि नहीं थ्री टॉसेस में एक्स इज नंबर ऑफ हेड्स उसका पीएमएफ याद आ रहा है 1/8, 3/8, 3/8, 1/8 ऐसा करते थे हम लोग. और इसमें दो कॉलम बनाने की जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि वेरिएंस नहीं फाइंड करना है. चलो जल्दी जल्दी करो ये आपको कर लेना चाहिए. सो सिंस इट इज थ्री टॉसेस ऑफ अ फेयर कॉइन so therefore we know sample space. Okay. ये आपका सैंपल स्पेस हो गया. फिर हम एज्यूम करते हैं कि लेट एक्स इज नंबर ऑफ हेड्स. वी हैव डन इट इन अ बेसिक लेक्चर ये पूरा. सो द नंबर ऑफ हेड्स कैन बी जीरो कैन बी वन कैन बी टू कैन बी थ्री मैक्सिमम राइट. सो देयरफॉर द प्रोबेबिलिटी मास फंक्शन इज now we will make two columns x into px and since we only have to find out expectation we will have only one extra column so it's 0 1 2 3 sabke probability mein 8 to rehta hai denominator mein kyunki sample space 8 hai. 0 head matlab out of 8 kis mein ek bhi head nahi hai ek hi hai ptt. 1 head mein इसमें वन हेड है इसमें वन हेड है इसमें वन हेड है तो थ्री डेटा है थ्री ऑब्जर्वेशन जिसमें वन हेड है. टू हेड वाले भी तीन है और थ्री हेड वाला एक ही है. सो दैट इज व्हाई दिस विल बिकम 1/8, 3/8, 3/8, 1/8 एंड देन एक्स पी एक्स वी विल मल्टीप्लाई 0 × 1/8 जीरो दिस इज 3/8 2 × 3 = 6/8, 3 × 1 = 3/8 टोटल करेंगे तो 12/8 हो जाएगा. ओके एंड देयरफॉर द क्वेश्चन इज फाइंड आउट द मीन. सो मीन इज नथिंग बट एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स एंड एक्सपेक्टेशन का फॉर्मूला है समेशन एक्स आई इंटू पी एक्स आई which we have got it as 12/8 which we can further cancel to get 4 × 3 = 4 × 2 so it is going to be 3/2 that is 1.5 and that's the answer. Please complete this.
लेट मी नो इफ इट इज डन स्टूडेंट्स. So I hope it's done now. Next question. Question number 12. Two dice are thrown simultaneously. If X denotes the number of sixes, find the expectation of X. If X denotes number of sixes, find the expectation of X. Okay, so first of all, we will start the solution in this way. Okay, two fair dice is thrown, right? It's question number 12. So I will write, since two fair dice are thrown, and therefore, can you write the sample space, students? Come on, you know how to write down the sample space for two fair dice thrown, right? It's a big set, starting from, you know, 1, 1, 1, 2, 1, 3, 1, 4, 1, 5, and 1, 6. Like that, 2, 1 to 2, 6, you can complete that column. Row 3, 1 through 3, 6. 4, 1 to 4, 6. 5, 1 to 5, 6, and 6, 1 to 6, 6. Okay, so you have to write all this. I'm not writing, but you're supposed to write everything. This is your sample space. Okay, so N of S, we know it's 36 here, number of sample points. Now they are saying ki X is number of sixes. आप मुझे बताओ, अगर मैं दो डाइस को थ्रो करता हूं और एक्स है नंबर ऑफ सिक्स, तो नंबर ऑफ सिक्स कितना आ सकता है? What are the possible values of X? That is, what are the possible values of number of six? Yes? कितने सिक्स आ सकते हैं स्टूडेंट्स? Yes. So you will say, सर हो सकता है कि मैंने दोनों डाइस को थ्रो किया और दोनों में सिक्स नहीं आया. Yes. कोई दूसरा नंबर आया, इसका मतलब जीरो सिक्स इज पॉसिबल. हो सकता है कि एक में सिक्स आया और एक में कोई दूसरा नंबर आया, तो 1, 6 भी हो सकता है. एंड द लास्ट पॉसिबिलिटी इज दैट वी कैन गेट बोथ डाइस एज इक्वल टू सिक्स. राइट स्टूडेंट्स, सबको ये 0, 1, 2 समझा? यस. एंड देयरफॉर द प्रोबेबिलिटी मास फंक्शन, अभी ध्यान से देखो, ये एक्स आई है, ये उसका प्रोबेबिलिटी है 0, 1, 2.
सब में अपॉन 36 तो रहने वाला ही है क्योंकि वो तो टोटल नंबर ऑफ सैंपल पॉइंट्स है। अभी देखो 0.6 का प्रोबेबिलिटी क्या होगा, 0.6, तो ये 36 में से कितने ऑब्जर्वेशंस 0.6 देते हैं, कितने ऑब्जर्वेशंस 0.6 देते हैं, तो मुझे बताओ। 1-1 आएगा तो क्या बोलूंगा, कितने 6 है, 1-1 आया सपोज तो कितने 6 है, 0। 1-2 में 1-2 आया डाइस को थ्रो किया, 0। 1-3 में 0। 1-4 में 0। 1-5 में 0। यस और नो, 1-6 में 1-6 है तो वो जाने दो। वैसे 2-1 से 2-5 0-6, 3-1 से 3-5 0-6, 4-1 से 4-5 0-6, 5-1 से 5-5 0-6, 6-1 में तो डेफिनेटली 6 आ रहा है लास्ट रो में। इसका मतलब 5 5 25, 25 ऑब्जर्वेशंस ऐसे हैं जिसके अंदर एक भी 6 नहीं है, तो उसकी प्रोबेबिलिटी हो जाएगी 25 by 36। सबको समझा? अब 1-6 कितने में होता है तो वो देख लेते हैं। तो 1-6 में 1-6 है, 2-6 में 1-6 है, 3-6 देन 4-6 देन 5-6 नॉट 6-6 हाँ, प्लस फिर 6-1 में भी एक 6 है, 6-2 6-3 6-4 6-5 तक। तो यहाँ पर 5 और यहाँ पर 5, इसका मतलब ऐसे 10 ऑब्जर्वेशंस होंगे जिसके अंदर हमको 1-6 मिलेगा, और 2-6 वाला तो बस एक ही है, दैट इज 6-6। आपको अगर चेक करना है कि आपका आंसर राइट है कि रॉन्ग, आप इस प्रोबेबिलिटी का टोटल करो और चेक करो 1 आ रहा है कि नहीं। अगर 1 आ रहा है इसका मतलब आपका टेबल राइट है, ठीक है। तो वी आर गेटिंग 1, सो नो प्रॉब्लम। नाउ एक्सपेक्टेशन फाइंड करना था तो x इंटू पी एक्स का कॉलम ऐड करना पड़ेगा, तो 0 इंटू 25 बाई 36, 0, दिस इज 10 बाई 36 एंड दिस इज 2 बाई 36। इफ यू ऐड दिस इट विल बी 12 बाई 36 एंड देन वी कैन गेट द एक्सपेक्टेशन का वैल्यू नाउ। सो एक्सपेक्टेशन x फॉर्मूला फर्स्ट, इट्स समेशन ऑफ xi into its probability, so then it will become 12 by 36, right, and which we can cancel 1 by 3, so this will be your final answer। I hope सबको ये सब समझ में आ गया कैसे हम लोगों ने इसका number of sixes किया, right? Please complete this problem. Is it done?
सो नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन दैट इज क्वेश्चन नंबर 13. Let's read the question now. Two numbers are selected at random without replacement. Two numbers are selected at random without replacement. Without replacement means you all know, एक नंबर निकाला फिर वापस उसको रख दिया फिर दूसरा नंबर निकाला ठीक है. Okay, then from the first six positive integers, so can you tell me what are the first six positive integers? Can you tell me the first positive six positive integer? So positive integer है तो मतलब वन से स्टार्ट होगा वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स. सो वो ये बोल रहे हैं कि सपोज मेरे पास फर्स्ट सिक्स पॉजिटिव इंटीजर है, मुझे टू नंबर्स को ड्रॉ करना है विदाउट रिप्लेसमेंट. यस फ्रॉम द फर्स्ट सिक्स. Let x denote the larger of the two numbers, then find expectation of x. So what exactly it means, student? क्या फाइंड करना है इसमें, क्या लग रहा है आप लोग को, व्हाट वी शुड डू हियर? Here it's saying 1, 2, 3, 4, 5, 6 is a sample given. 1, 2, 1, 3, 1, 4, 1, 5, 1, 6. क्यों 1-1 नहीं आएगा? 1-1 क्यों नहीं आएगा? रिप्लेसमेंट बोलता है तो जो नंबर मिला उसको हम अंदर डालते, ये विदाउट रिप्लेसमेंट है, मतलब जो मिला उसको साइड में रख लो. तो जब वन मिला
तो उसको तो साइड में रख लिया, तो दोबारा वन मिलेगा नहीं ना। अंडरस्टैंडिंग स्टूडेंट्स, कम ऑन। यस, ये रिप्लेसमेंट नहीं है, विदाउट रिप्लेसमेंट है। तो वैसे ही जब टू मिलेगा तो फिर दोबारा टू नहीं मिलेगा। तो ये है तो डाइस के जैसा, लेकिन इसमें डाइस में 36 होते थे, इसमें 36 सैंपल्स नहीं होंगे। ओके, लेट्स सी हाउ टू डू इट। मेनी ऑफ यू आर सेइंग राइट ओनली, बट इसको लिखेंगे कैसे वो इम्पोर्टेंट है। सो सबसे पहले तो हम बताएंगे भाई फर्स्ट सिक्स पॉजिटिव नंबर्स कौन से हैं, इंटीजर्स कौन से हैं। सो फर्स्ट सिक्स पॉजिटिव इंटीजर्स आर 1, 2, 3, 4, 5 and 6. Okay. Now two numbers are selected without replacement. Yes. So since two numbers are selected at random, very important, without replacement. ये word नहीं होता तो हम 1, 1, 1, 2, 1, 3 को भी ले लेते without replacement. तो therefore इसका sample space क्या होगा? S. So it can be 1, 1 नहीं होगा, 1, 2, 1, 3, 1, 4, 1, 5, 1, 6, 2, 1, 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2, 6 and so on, 3, 1, 3, 2. No 3, 3, 3, 4, 3, 5, 3, 6, 4, 1, 4, 2, 4, 3, direct 4, 5, 4, 6, 5, 1, 5, 2, 5, 3. 5, 4, 5, 6. 6, 1, 6, 2, 6, 3, 6, 4 and 6, 5. ये सबको समझ में आ गया सैंपल पॉइंट्स कैसे मैंने लिखा? तो यहाँ पर टोटल सैंपल पॉइंट्स 30 हो जाएंगे, एक एक कम है ना नॉर्मल वे से। क्वेश्चन में लिखा है एक्स इज, एक्स डिनोट्स द लार्जर ऑफ द टू नंबर्स, एक्स डिनोट्स द लार्जर ऑफ द टू नंबर्स। मतलब कोई भी नंबर लू तो एक्स क्या बताता है कि कौन उस कितने ऑब्जर्वेशन में एक बड़ा है। यस, देखो यहां पर व्हाट इट इज ट्राइंग टू से, एन एस इज 30. I will assume let x is equal to larger of the two numbers, larger of two numbers. Okay, now larger of two numbers का मतलब क्या हो गया students? देखो कितने observations में, सबसे पहले हम ये देखेंगे, एक मिनट ये मुझे पहले लिख लेना।
अभी देखो लार्जर ऑफ टू नंबर्स में x क्या क्या हो सकता है, x वन हो सकता है क्या लार्ज नंबर में? नहीं हो सकता ना, क्योंकि अगर x को मैं वन को मैं बड़ा समझूंगा तो फिर उससे छोटा तो कोई है होगा ही नहीं। इसका मतलब लार्ज ऑफ टू नंबर्स में टू हो सकता है जब वो वन के साथ होगा, तो थ्री हो सकता है, फोर हो सकता है, फाइव हो सकता है और सिक्स हो सकता है। इतना समझ में आया वन क्यों नहीं होगा? क्योंकि वन किसी से बड़ा ही नहीं होगा अब ऊपर के थर्टी डेटा में से, ठीक है। तो देयरफॉर अब हम इसका पीएमएफ बनाना है, देयरफॉर द पीएमएफ इज गिवन बाय, ध्यान से देखो एक्स लिखा मैंने, उसका प्रोबेबिलिटी एक्स क्या क्या हमने लिखा, टू थ्री फोर फाइव सिक्स। अब आपको प्रोबेबिलिटी में सब में अपॉन थर्टी तो रहेगा ही, क्योंकि सैंपल पॉइंट थर्टी है, सैंपल पॉइंट थर्टी है। अब हमको क्या लिखना है, जैसे टू है तो टेबल ये जो थर्टी हमने लिखा है इसमें से ये बताना है कि टू जब है, टू तो बहुत जगह है बट वो टू को लेना है जहां पर टू लार्जर है। तो देखो टू थ्री है बट टू थ्री में टू लार्जर नहीं है, टू फोर है टू फोर में टू लार्जर नहीं है, तो टू लार्जर कहाँ कहाँ पर है? तो एक वन टू में टू लार्जर है और एक टू वन में टू लार्जर है। डू यू ऑल अंडरस्टैंड? वन टू एंड टू वन ये दो ही जगह है जहाँ पर टू लार्जर होगा, क्योंकि टू एक से ही लार्जर होता है वन से, तो या तो वन टू होगा या तो टू वन होगा, क्लियर? तो इसका मतलब इसकी प्रोबेबिलिटी हो जाएगी टू, यहाँ पर ही हो जाएगा टू बाई थर्टी। वैसे ही थ्री किससे किससे लार्जर होगा? वन एंड टू से, तो इसका मतलब वन थ्री हम लेंगे, फिर टू थ्री लेंगे, वन थ्री टू थ्री, फिर उसका उल्टा थ्री वन एंड थ्री टू, समझ रहे हो क्या? वन थ्री थ्री वन उल्टा सीधा उसका लिया, फिर टू थ्री थ्री टू, यानी इसका मतलब इसके फोर ऑब्जर्वेशंस मिलेंगे। सब लोग साथ में हैं मेरे, समझ में आ रहा है? फोर कितने लोगों से छोटा होता है? तो वन से, सॉरी बड़ा होता है वन से, टू से, थ्री से, तो वन फोर फोर वन ये हो गया, फिर टू फोर फोर टू ये हो गया, फिर थ्री फोर फोर थ्री ये भी हो गया, इसका मतलब ये सिक्स हो जाएगा टोटल। फाइव किससे सेम होता है? तो वन से, टू से, थ्री से, फोर से, तो वन फाइव फाइव वन, टू फाइव फाइव टू, थ्री फाइव फाइव थ्री, फोर फाइव फाइव फोर, तो एट हो जाएगा। और वैसे ही सिक्स जब आप देखोगे इसका टेन हो जाएगा। अगर डाउट लग रहा है तो टोटल करके चेक कर लेने का, आंसर वन आना चाहिए। तो देखो टू प्लस फोर सिक्स, प्लस सिक्स ट्वेल्व, प्लस एट ट्वेंटी, प्लस टेन थर्टी, बाई थर्टी सो इट इज वन। ओके, हमको क्वेश्चन में बोला था एक्सपेक्टेशन, इसका मतलब हमको एक कॉलम बनाना है एक्स इंटू पी एक्स का, दैट्स ऑल। तो ये क्या हो जाएगा, टू टू जा फोर बाई थर्टी, ट्वेल्व बाई थर्टी, ट्वेंटी फोर बाई थर्टी, फोर्टी बाई थर्टी एंड सिक्सटी बाई थर्टी। इसका टोटल सिक्सटी प्लस फोर्टी हंड्रेड, दिस इज ट्वेंटी फोर प्लस ट्वेल्व थर्टी सिक्स प्लस फोर फोर्टी, तो इस हंड्रेड एंड फोर्टी, सो वन फोर्टी डिवाइड बाई थर्टी एंड देयरफॉर एक्सपेक्टेशन एक्स हम लिख देंगे एक ही स्टेप में, फॉर्मूला लिख के। एक्सपेक्टेशन एक्स होता है समेशन एक्स आई इंटू इट्स प्रोबेबिलिटी, सो एक्स आई इंटू प्रोबेबिलिटी इज वन फोर्टी डिवाइड बाई थर्टी, सो इट इज गोइंग टू बी फोर्टीन बाई थ्री। डेसिमल में निकालना है तो थ्री फोर जो ट्वेल्व, फिर सिक्स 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 आते रहेगा, सो यू कैन राइट सिक्स सेवन देन। हैव यू ऑल अंडरस्टूड दिस, कैसे हमने एक्स फाइंड आउट किया, ठीक है, सैम्पल पॉइंट्स कैसे लिखा, सबको समझ में आ गया? हाँ, तो प्लीज़ कंप्लीट दिस प्रॉब्लम।
राइट इट फर्स्ट, थ्री बिग मतलब थोड़े बड़े सम्स हैं वो अपने को कंप्लीट करना है आज की क्लास में. सो दिस एक्सरसाइज विल बी फुल्ली कंप्लीटेड, तो थोड़ा जल्दी जल्दी लिख लो. Okay, it's done now, students. Great. Now next question, that is question number, कौन सा है, 14 now. Read the question. 14. X denotes sum of the numbers. X is sum of the numbers when two fair dice are rolled. Find the variance. Now two fair dice are rolled, तो हमको मालूम है उसके sample points क्या होते हैं, right? So I will start with the same, since two fair dice are rolled. ठीक है, therefore I am not writing that all sample space, I am just writing n of s. कितने होते हैं, 36 होते हैं. ठीक है, अभी वेरी इंपॉर्टेंट, यहाँ पर x क्या बोला है, x इज सम, राइट, सम ऑफ द नंबर्स. मतलब जब हम डाइस को थ्रो करते हैं, जो 1 1 1 2 1 3 1 4 ऐसे जो आते हैं, तो x क्या होगा, वो जो आएंगे उसका सम होगा. तो इसका मतलब क्या हो सकता है, सम बताओ. तो देखो 1 1 इज द मिनिमम, यानी 1 1 का सम होगा 2, फिर 1 2 1 3 ऐसा ही होगा ना. तो इसका मतलब सम क्या क्या हो सकता है, हो सकता है सम 2 आएगा, 3 आएगा, 4 आएगा, यस और नो. और मैक्सिमम क्या हो सकता है, 6 6 इज द लास्ट टर्म, इसका मतलब मैक्सिमम वो 12 हो सकता है सम. सबको समझ में आया यहाँ तक का पॉइंट. X का पॉसिबल वैल्यूज इज 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. दीज आर द ओनली पॉसिबिलिटीज ऑफ X. ठीक है, तो अब हम इसका PMF लिखेंगे तो थोड़ा टेबल बड़ा हो जाएगा क्योंकि इतने सारे वैल्यूज है. सो देयरफॉर द PMF इज, सो वी हैव X हियर, X आइज एंड इट्स प्रोबेबिलिटीज. सो X में है 2 सम हो सकता है, 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. सैंपल पॉइंट सर 36, तो सब में अपॉन 36 तो आएगा ही, बट ऑब्वियस. अब एक एक करके हम लिखते हैं. अभी 2 कब कब मिलेगा बच्चों, बताओ सम 2 कब कब मिलेगा, कितने चांसेस रहेंगे. एक ही है ना टू देने वाला, 1 1, दैट्स ऑल. 1 1 विल गिव 2, 1 प्लस 1, तो इसका मतलब ये हो जाएगा 1 बाई 36. 3 कौन कौन देगा, तो 1 2 गिव्स 3 एंड देन 2 1 विल गिव 3, इसका मतलब ये 2 बाई 36 हो जाएगा. 4 कितने एलिमेंट देंगे, तो 1 के रो में 4 कौन देगा, 1 3. 2 के रो में 2 2 एंड 3 के रो में 3 1. 4 के रो में तो 4 1 से 5 से तो स्टार्ट होता है, तो वहां तक तो पहुंचेंगे नहीं. इसका मतलब 4 विल बी गिवन बाय ओनली 3 एलिमेंट्स. ये समझ रहे हो क्या, विजुअलाइज हो रहा है कि नहीं हो रहा है. सिमिलरली 5 कौन देगा, रो वाइज जाने का बच्चों. फर्स्ट रो में 1 की रो में 5 कौन देगा, 1 4. 2 की रो में 2 3. 3 की रो में 5 कौन देगा, 3 2. 4 की रो में 5 कौन देगा, 4 1. 5 के रो में कोई 5 नहीं देगा, इसका मतलब 4 रो तक आएगा, यानी हर एक रो में एक एलिमेंट 5 दे रहा है, तो 4 बाई 36. नाउ 6 कौन देगा, तो 1 की रो में 6 मिलेगा, यस 1 5.
टू की रो में टू प्लस फोर सिक्स, थ्री की रो में थ्री प्लस थ्री सिक्स, फोर की रो में फोर प्लस टू सिक्स, फाइव की रो में फाइव प्लस वन सिक्स, फाइव एलिमेंट्स। सिक्स की रो में कोई सिक्स नहीं देगा तो फाइव बाई थर्टी सिक्स। नेक्स्ट इज सेवन, वन की रो में सेवन मिलेगा, येस वन सिक्स लास्ट एलिमेंट। टू की रो में टू प्लस फाइव सेवन, थ्री की रो में थ्री प्लस फोर सेवन, फोर की रो में फोर प्लस थ्री सेवन, फाइव की रो में फाइव प्लस टू सेवन, सिक्स की रो में सिक्स प्लस वन सेवन। यस, सो इसका मतलब ओनली सिक्स ऑब्जर्वेशंस, तो सिक्स बाई थर्टी सिक्स। अब इंपॉर्टेंट, एट पे जब जाओगे, अब वन की रो में कोई एट नहीं देगा बच्चों, क्योंकि वन सिक्स लास्ट था, सम सेवन हो गया, समझ रहे हो क्या? यस नो प्लीज। तो अब जो भी मिलेगा वो सेकेंड रो से मिलेगा, तो सेकेंड रो में मिलेगा टू प्लस सिक्स, थर्ड रो में थ्री प्लस फाइव, फोर प्लस फोर, फाइव प्लस थ्री, सिक्स प्लस टू, तो ये फाइव बाई थर्टी सिक्स हो जाएगा। वैसे जब नाइन पे जाओगे तो अब वन के रो में भी नाइन नहीं मिलेगा, टू के रो में भी नाइन नहीं मिलेगा, सो इट विल कीप ऑन डिक्रीजिंग, सो इट विल बी लाइक फोर बाई थर्टी सिक्स, देन थ्री बाई थर्टी सिक्स, देन टू बाई थर्टी सिक्स, और ट्वेल्व देने वाला तो ऑब्वियसली एक ही है, सिक्स सिक्स, वन बाई थर्टी सिक्स। दिस इज योर टेबल ऑफ एक्स इंटू पी एक्स। आई होप एवरी वन अंडरस्टूड दिस। एंड नाउ यू हैव टू मेक टू कॉलम्स बिकॉज दे वॉन्ट एक्सपेक्टेशन ऑल्सो एंड द वेरियंस ऑल्सो। सो एक्स पी एक्स भी बनाना है और एक्स स्क्वायर पी एक्स भी करना है। तो पहले एक्स पी एक्स करते हैं, स्ट्रेट मल्टीप्लाई। ओके, सो टू इंटू वन, टू बाई थर्टी सिक्स, डोंट कैंसल एनीथिंग। थ्री टू ज़ा सिक्स, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, सेवन सिक्स ज़ा फोर्टी टू, एट फाइव ज़ा फोर्टी, नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स, टेन थ्री ज़ा थर्टी, ओके, इलेवन टू ज़ा ट्वेंटी टू, देन ट्वेल्व वन ज़ा ट्वेल्व। यस, ये हो गया हमारा एक्स पी एक्स। अब एक्स स्क्वायर पी एक्स, तो एक्स को स्क्वायर करेंगे फिर प्रोबेबिलिटी में मल्टीप्लाई। सो देखते हैं, टू स्क्वायर फोर, फोर इंटू वन, फोर बाई थर्टी सिक्स, थ्री स्क्वायर नाइन, नाइन टू ज़ा एटीन बाई थर्टी सिक्स, फोर स्क्वायर सिक्सटीन, सिक्सटीन थ्री ज़ा फोर्टी एट बाई थर्टी सिक्स। Yes, I hope everyone understanding this. 5 square 25, 25 into 4, 100 by 36. 6 square 36, 36 into 5, 180. 180 by 36. Fir 7 square 49, 49 6 are 6, 9 are 54. So 294 by 36. Then 8 square 64, 64 5 are 5, 4 are 20, 0 to carry 8, 32, 320, 320. ये सब तो आपको करना पड़ेगा स्टूडेंट्स, कोई ऑप्शन नहीं है। 10, 9 square 81, 4 1 are 4, 9 4 are 36. एक मिनट, 81, 4 8 are 32. प्लस, हाँ तो 32 ही रहेगा, कोई प्लस नहीं, 324, 10 स्क्वायर 100 इंटू 3, 300 बाय 36, 121 इंटू 2, 242 बाय 36, देन 12 स्क्वायर 144 बाय 36, सबको समझ में आ गया?
अब ये इन दोनों कॉलम का टोटल निकालना पड़ेगा। यस चलो टोटल करो, इसका क्या होगा मुझे बताओ, ये टेबल कंप्लीट करो जल्दी जल्दी और दोनों का टोटल बताओ। यस 252 टोटल आया है एक का और दूसरे का। टू फिफ्टी टू बाई 36 ओके किसने बताया 1974/36। ठीक है अब हम एक्सपेक्टेशन वेरिएंस सब निकाल सकते हैं। सो अगेन सेम वे एक्सपेक्टेशन एक्स होता है समेशन एक्स पी एक्स ओके विच इज इक्वल टू 252 by 36, let's cancel if anything getting cancelled, 2 से cancel कर सकते हैं, 2 1s are 2 8s are, 2 1s are 2 2s are 2 6s are, again 2 से cancel, 2 9s are, 2 6s are, 2 3s are, और ये तो सीधे cancel हो रहा है 9 7s are, इसका मतलब expectation of x is 7, now expectation x square, which is summation of x square into its probability, वो आया है total 1974 upon 36। Let's cancel if anything it can cancel here. So 2 9s are 18, 17, 2 8s are 16, 2 7s are 14. 2 1s are 2 8s are. So I think now it cannot be cancelled. So 987. I think 3 se cancel ho raha hai. 3, yes. 3 se cancel ho sakta hai. Like 3 3s are 9. 3 2s are 6. 3 9s are 27. 3 6s are. So ye hoga reduced form. 329/6. ओके एक्सपेक्टेशन एक्स स्क्वायर एंड देन द लाइफ फाइनली इसका यूज करके वेरिएंस ऑफ एक्स उसका फॉर्मूला पहले लिखेंगे एक्सपेक्टेशन एक्स स्क्वायर माइनस एक्सपेक्टेशन एक्स द होल स्क्वायर। तो ये तो है 329/6 माइनस एक्सपेक्टेशन एक्स इज 7 तो 7 का होल स्क्वायर। अब ये तो डिवाइड ही करना पड़ेगा आई थिंक 329/6 को, तो 6 5s are 30, 29 बचेगा, 6 4s are 24, 50, 6 8s are 48, 26, 3s are 3s आते रहेगा।
8.3333 माइनस 7 का स्क्वायर 49 सब्ट्रैक्ट करो 833 तो ऐसा ही रहेगा दैट विल बी 5 राइट सो इट विल बी 54 माइनस 49 इज 5.8333 इज योर वेरियंस ऑफ एक्स एंड दैट्स द आंसर सो इट वॉज अ क्वाइट अ लेंथी प्रॉब्लम मतलब टेबल में बहुत टाइम गया उसके बाद तो कैलकुलेशन ईजिली हो गया प्लीज कंप्लीट दिस Be quick, students. We have 2 questions left and 15 minutes. Reply if done. So it's done now. So moving ahead to the question number 15. Question is, a class has 15 students whose ages are 14, 17, 15 ye sare diye hai, 15 students ke age. If X denote the age of a randomly selected student, find the probability distribution, mean and variance. So can you tell me age ka range kya hai students zara dekho. Ages kya kya hai? So I think minimum is 40 and maximum 21. Right? So dekh lo 14 se 21 sab age ke bachche hain kya? To 14 hai, 15 hai. 16, 17, 18, 19, 20, 21. Yes. So, this problem is quite easy. This problem is not difficult. Let's see how we do. I will directly start with, you know, X. Let X is what? Huh? Be the age of a randomly selected student. Age of a... Yes, randomly... सिलेक्टेड स्टूडेंट तो क्या क्या पॉसिबल वैल्यूज है क्योंकि जब तक एक्स नहीं पता होगा तब तक हम प्रोबेबिलिटी मास फंक्शन कैसे लिख सकते हैं ना तो अभी हमको मालूम हो गया है कि कोई भी रैंडमली अगर मैंने किसी स्टूडेंट को सिलेक्ट किया तो उसका एज हो सकता है 14 राइट 15 16 17 18 19 20 एंड 21 यही पॉसिबिलिटीज है और कोई पॉसिबिलिटी नहीं है राइट देयरफॉर द प्रोबेबिलिटी मास फंक्शन अब देखो इसका प्रोबेबिलिटी कैसे लिखेंगे ध्यान से सो दिस इज एक्स हियर इज पी एक्स एक्स वी विल राइट एज यू नो फ्रॉम 14 सो 14 15 16 17 18 19 20 21 now my question is can you tell me what will be this ns n of s total number of sample points kitne honge to question mein diya hai total 15 students hai na to iska matlab n of s 15 hoga right ab aapko kya dekhna hai 14 ki probability kya hai to 14 ki probability kya hai matlab 14 age kab ho sakte hai kya chances hai uska to aap check karo na 14 kitne students ko hai data mein
तो 14 एक यहाँ पर है, 14 यहाँ पर है, तो आई थिंक देयर आर टू स्टूडेंट्स हु आर गेटिंग हु आर हैविंग द एज 14, तो इसका मतलब फिर उसकी प्रोबेबिलिटी क्या हो जाएगी, 2/15, 2 इसलिए क्योंकि दो बार आ रहा है 14, और 15 क्योंकि वो तो सैम्पल पॉइंट है, टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स। चलो अभी टेक्स्ट बुक में से फटाफट बताओ, 15 बताओ, 15 कितनी बार है टेक्स्ट बुक में, जल्दी जल्दी 15, 1, तो 1/15, 16 देखो, आप खुद देखो टेक्स्ट बुक में और मुझे बताते जाओ, ओके 2/15, 17, 3, 18, 1, 19, 2, 20, 3, राधिका चेक, 2 नहीं है 3 है, मे बी यू मे बी आंसरिंग फॉर द प्रीवियस वन, 21, 1, वेरी सिंपल। मुझे ये PMF हो गया, अब मुझे सब फाइंड करना है, टेबल भी फाइंड करना है, वेरियंस एक्सपेक्टेशन सब फाइंड करना है, तो मुझे दो कॉलम बनाने पड़ेंगे, एक्स इंटू पी एक्स, ये स्टूडेंट्स इसका कॉलम कंप्लीट करना पड़ेगा एक्स इंटू पी एक्स का, जल्दी जल्दी कंप्लीट करो, 14 टू ज़ा 28, 15 वन ज़ा 15, 16 टू ज़ा 32, 17 थ्री ज़ा 51, 18 वन ज़ा 18, 19 टू ज़ा 38, 23 are 60, 21 ones are 21, ओके okay? अभी एक्स स्क्वायर, तो देखो एक्स स्क्वायर का मैंने एक मेथड बताया था, या तो आप इसका स्क्वायर करो और फिर प्रोबेबिलिटी में मल्टीप्लाई करो, तो वो ज़रा डिफिकल्ट होगा ना, क्योंकि इसका स्क्वायर फिर इसका मल्टीप्लाई, उससे अच्छा एक्स पी एक्स निकाला है उसमें वापस से एक्स के मल्टीप्लाई करो, तो 14 into 28 कर दो, तो दैट लुक्स ईजियर ना, समझ रहे हो क्या, क्योंकि स्क्वायर करोगे तो फिर 196 इंटू 2 ऐसा सब सोचना पड़ेगा ना, वो भी इजी है क्योंकि नंबर 1, 2, 3 है, तो अगर वैसा करना है तो वैसा करो, इट्स अप टू यू। तो 196 का डबल ऐसा हमको करना पड़ेगा, 2 टाइम्स, सो इट विल बी 392/15, 15 का स्क्वायर 225 इंटू 1 तो 225, 16 256 का डबल 512, 17 स्क्वायर 289 इंटू 3 करना पड़ेगा, 3 9 7 8 67, चेक करते जाओ कैलकुलेशन थोड़ा कहीं गड़बड़ हुआ तो, 18 स्क्वायर 324 इंटू 1 तो 324,
19 square into 2, so it will be, you know, 722 फिर 20 तो ये हो जाएगा 400 इंटू 3 12 तो 1200 एंड द लास्ट वन इज 21 का स्क्वायर 441 होता है तो 441 इंटू 1 441 दोनों का टोटल निकालना पड़ेगा। चलो जल्दी जल्दी करते हैं। 8 प्लस 5 13 प्लस 2 15 16 24 32 33 33 का 3 3 कैरी 3 प्लस 2 5 6 9 14 15 18 24 प्लस 2 26 263 बिल्कुल। चलो मिहिर ने मुझे उसका भी टोटल बता दिया है 4683 अपॉन 15 वेरी गुड। सो नाउ वी कैन गेट मीन बोला है वर्ड मीन वर्ड यूज किया है हमको मीन लिखना पड़ेगा मीन इक्वल टू एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स विच इज समेशन ऑफ एक्स आई पी एक्स आई जो अपने को है 263 बाई 15 ठीक है। आई थिंक 3 से कैंसिल नहीं होगा 263 तो इसको ऐसा ही रहने दो नहीं तो डेसिमल में निकालना है तो 15 वन ज़ा 15 तो 1 5 11 बचेगा फिर 15 7 ज़ा 1 not 5 is 60 I think 17.3333 आते जाएगा उसके बाद एक्सपेक्टेशन एक्स निकालना है एक्स स्क्वायर निकालना पड़ेगा एक्स स्क्वायर इंटू पी एक्स उसका आया है 4683 ये भी 3 से डिवाइड नहीं होगा तो इसको कैलकुलेशन करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये तो हमको सब्सिट्यूट करना पड़ता है ना तो अब हम डायरेक्ट फाइनल वेरिएंस ऑफ एक्स निकालेंगे विच इज एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स स्क्वायर माइनस एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स द होल स्क्वायर तो 4683 डिवाइड बाई 15 माइनस डेसिमल वाला नहीं लिखेंगे नॉर्मल जो था वही लिखेंगे 263 बाई 15 का होल स्क्वायर तो इसको सॉल्व करना पड़ेगा स्टूडेंट्स। तो देखो ये भी 15 का स्क्वायर यानी 225 होगा तो इधर भी 15 का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा ना तो करते हैं 15 3 ज़ा 45 4 कैरी 15 8 ज़ा 120 प्लस 4 12 15 6 ज़ा 90 प्लस 12 102 10 60 plus 10 70 please check upon 225 70245 70243 kaisa hoga sejal 15 3 is 45 to hota hai na 5 to aayega hi माइनस 263 का स्क्वायर करो सो 3 3 ज़ा 9 3 6 ज़ा 18 18 12 36 6 3 कैरी 3 2 ज़ा 6 2 3 ज़ा 6 12 प्लस 36
48 प्लस 3 51, 5 कैरी, 12 24 प्लस 5 29, 2 कैरी, 2 2 जा 4 प्लस 2 6, 69169. I'm using Vedic mathematics to square this. Abhi subtract karo. 15 minus 9, 6. 13 minus 6, 7. 1 minus 1, 0. 10 minus 9, 1. 6 minus 6, 0. ये आएगा, ये आपका final answer है. इसको divide करना चाहते हो तो divide कर लो और मुझे बता दो क्या होगा आपका डेसिमल में फाइनल आंसर. मैं इसको कैलकुलेटर से कर रहा हूं अभी. 4.78222 आ रहा है इज द फाइनल आंसर. यू डोंट यूज कैलकुलेटर, अभी क्लास स्टेप मैंने किया बस. चलो आई होप सबको समझ में आ गया टेबल कैसे निकाला हमने और फिर ये सब सम्स कैसे किए. यू ऑल आर डूइंग अलोंग विथ मी, नो प्रॉब्लम. चलो लास्ट प्रॉब्लम ऑफ दिस एक्सरसाइज 16, लेट्स देखते हैं क्या है. 70% ऑफ द मेंबर्स फेवर एंड 30% अपोजेस अ प्रपोजल इन अ मीटिंग. कोई मीटिंग में कोई प्रपोजल डिस्कस हुआ, 70% of the members have favored the proposal, ki yes, we are okay with the proposal, but 30% opposes the proposal. The random variable x takes the value 0 if a member opposes the proposal. Yani x ek random variable, uska value 0 kab hoga? Yes, the value of x will be 0 if the member opposes the proposal, and it is 1 if the member is in favor. तो बताओ कि उसका एक्सपेक्टेशन और वेरियंस क्या होगा. काफ़ी अलग घुमा के क्वेश्चन पूछा है बट बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है स्टूडेंट के. तो सबसे पहले तो हम लोग क्या कर लेंगे, वो प्रपोजल के फेवर का और अपोज का प्रोबेबिलिटी हम अलग से निकाल लेंगे बिकॉज इट्स ऑलरेडी गिवन, सो इतना डिफिकल्ट नहीं है वो. सो विल राइट प्रपोज प्रोबेबिलिटी दैट द मेंबर फेवर्स अ प्रपोजल, प्रोबेबिलिटी दैट ऑफ मेंबर favors a proposal. It is given that it is 70%, so it is 70%, which is 70/100. It means 0.7. Similarly, probability that members opposes a proposal is given to be 30%, which is 30/100, that is 0.3. I hope these two points are clear to you, right? अभी देखो यहां पर x का जो value दिया हुआ है वो already given है कि x जो रैंडम वैल्यू है इट कैन टेक ओनली टू वैल्यू 0 and 1. अगर अपोज किया तो 0, और अगर फेवर में आया यू नो एक्सेप्ट किया उसको तो 1 होगा, राइट? तो ऑलरेडी 0 और 1 दिया है और उसकी प्रोबेबिलिटी भी दी गई है. सो मैं क्या लिखूंगा, देयरफॉर द पीएमएफ इज गिवन बाय, पीएमएफ इज गिवन बाय, देखो ध्यान से, इधर मैंने लिखा x, इधर मैंने लिखा प्रोबेबिलिटी. अभी x तो मुझे मालूम है कि 0 और 1 है. अभी 0 का मतलब है अपोज, तो अपोज की प्रोबेबिलिटी क्या दी गई थी 0.3, और 1 का मतलब है फेवर, तो फेवर की प्रोबेबिलिटी क्या है 0.7. ये समझा क्या सबको ये टेबल? हमको क्वेश्चन में एक्सपेक्टेशन और वेरियंस बोला है इसलिए मैं दो कॉलम ऐड करूंगा, x इंटू पी एक्स एंड x square into px. Yes student, हाँ तो इट लुक्स वेरी डिफिकल्ट सम, लेकिन इतना सिंपल है, दो ही डेटाज है इसके अंदर. 0 into anything is 0, 1 into 0.7 is
0.7, स्क्वायर भी करेंगे तो वो जीरो आएगा और ये 0.7 आएगा. हियर ऑल्सो टोटल इज 0.7, हियर ऑल्सो टोटल इज 0.7, एंड देयरफॉर एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स इज समेशन एक्स इंटू पी एक्स, दैट इज गिवन टू बी 0.07. तो ये फर्स्ट का आंसर हो गया. ठीक है, फिर हमको एक्सपेक्टेशन एक्स स्क्वायर इंटरमीडिएट वैल्यू निकालना पड़ता है, विच इज समेशन एक्स आई स्क्वायर पी एक्स, वो भी आया है 0.7 यहाँ पर. एंड फाइनली वेरियंस ऑफ एक्स इज एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स स्क्वायर माइनस एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स द होल स्क्वायर, सब्स्टिट्यूटिंग द वैल्यू 0.7 माइनस 0.7 द होल स्क्वायर. तो 0.7 माइनस 7 का स्क्वायर 49, पर टू डिजिट पे, तो 0.49 हो जाएगा. सब्ट्रैक्शन के टाइम ध्यान से, 0.7 मतलब 70 और ये है 0.49, सब्ट्रैक्ट करो, 10 माइनस 9 1, 6 माइनस 4 2, तो इसका मतलब 0.21 इज अ वेरियंस ऑफ एक्स. हैव यू ऑल अंडरस्टूड दिस सिंपल प्रॉब्लम स्टूडेंट्स? सो प्लीज कंप्लीट दिस. Okay, so that's the end of the one of the biggest exercise in this chapter, 8.1. बहुत सारे questions हैं इसके अंदर and काफी lengthy भी समझते. And I hope सबको अच्छे से समझ में आ गया है सारे questions. Okay, so we will stop for the day here, students. Continue next time. Okay, so next time we'll start with the next exercise. Thank you very much, students. Bye bye.